रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और आज का हमारा मौजू है जी खांसी का घरेलू इलाज। दोस्तों, मौसम सरमा के शुरू होते ही यानी सर्दियों के शुरू होते ही खांसी नज़ला ज़ुकाम जो है वो हर फ़र्द को अपने घेरे में ले लेता है, बहुत ज़्यादा तंग करता है और इसमें सबसे ज़्यादा परेशान करने वाली अलामत जो है वो खांसी है। तो क्या खांसी सिर्फ़ सर्दियों में ही होती है? नहीं, ऐसी बात नहीं है, बल्कि खांसी जो है वो सर्दियों में भी होती है, गर्मियों में भी होती है, सारा साल ही तंग करती है। तो इसलिए ये नहीं हो सकता कि खांसी के लिए कोई एक ही दवा जो है वो कारगर साबित होगी। ख़ास तौर पे सर्दियों में मौसम सरमा में हम देखते हैं कि खांसियों के सिरप लोग ख़त्म कर लेते हैं, लेकिन खांसी ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती। तो इस बारे में आज हम आपको मुकम्मल आगाही देने वाले हैं और ये वीडियो आप सब के लिए बेअंतहा अहम होने वाली है, क्योंकि खांसी एक ऐसी अलामत है जो बच्चों, बूढ़ों, नौजवान, मर्दों, औरतों सब को ही तंग करती है। ठीक है जी। तो सबसे पहले हम खांसी की तारीफ़ कर लेते हैं कि खांसी एक ऐसी अलामत है, ठीक है, खांसी मर्ज़ नहीं है बल्कि एक ऐसी अलामत है जो ये ज़ाहिर करती है कि हमारे फेफड़ों में कोई गैर तबाई अमल वाक़ई हो गया है, जिसको दूर करने के लिए तबीयत खांसी पैदा करती है। यानी फ़र्ज़ करें कि हमारे फेफड़ों में अगर बलगम जमा हो गई है, ठीक है, तो इसको हम बलगमी खांसी कहेंगे। अगर हमारे फेफड़ों में तेज़ाब या तेज़ाबी रतूबत गिर गई है तो ये खांसी खुश्क कहलाएगी। या हमारे फेफड़ों में सफरावी मादा ज़्यादा हो गया है तो ये खांसी जो है वो सोज़शी खांसी कहलाएगी। तो बुनियादी तौर पर हम खांसी को 3 सूरतों में तकसीम कर लेते हैं, यानी खांसी किसी एक सूरत का नाम नहीं है बल्कि ये 3 वजह से होती है। नंबर 1 को हम कहेंगे बलगमी खांसी और ये खांसी जो है ये दिमाग व आसाब की सोजिश की वजह से होगी। दूसरी किस्म की खांसी जो है इसको हम कहते हैं जी खुश्क खांसी, ठीक है, सौदावी खांसी, ठीक है, ये कल्बो उज़लात की सोजिश की वजह से होती है। और जो तीसरी खांसी होती है इसको सोजशी खांसी या गर्मी की वजह से होने वाली खांसी कहा जाता है और ये खांसी जो है ये जिगर व गुदद की सोजिश की वजह से लाहक होती है। ठीक है जी। तो अब हमें ये मालूम हो गया कि खांसी 3 वजह से सामने आती है। नंबर 1 दिमाग व आसाब की सोजिश से बलगमी खांसी, कल्ब उज़लात की सोजिश से खुश्क खांसी और जिगर व गुदद की वजह से सोजशी खांसी लाहक हो जाती है। ये जो बलगमी खांसी है इसमें बलगम बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है, मरीज़ को पेशाब ज़्यादा आता है, रंगत में सफ़ेद होता है, ठीक है, और मरीज़ बलगम थूकते थूकते तंग आ जाता है। तो ऐसी सूरत का इलाज जो है वो क्या होगा? तो मुआलजीन हज़रात तो अपने मिजाज और अपने शोबे के मुताबिक जो है वो इलाज करेंगे। तो ये सूरत आम लोगों के लिए बयान की जा रही है कि अगर खांसी कोई शदीद नहीं है तो आप घर पे भी इसका इलाज कर सकते हैं। ज़्यादा शिद्दत की सूरत में आप अपने मुआलिज से रुजू करें। तो ऐसी खांसी जिसमें बलगम ज़्यादा आती हो, मरीज़ को पेशाब भी ज़्यादा आता हो, रंगत में सफ़ेद आता हो, ठीक है, तो ये खांसी दिमाग व आसाब की सोजिश की वजह से लाहक होती है और इसके लिए आप दर्ज झैल नुस्खा जो है वो बना के इस्तेमाल करेंगे। इसमें सबसे पहली चीज़ है काकड़ा सिंगी, ठीक है, काकड़ा सिंगी। दूसरी चीज़ है जी कलवंजी और तीसरी चीज़ है दारचीनी, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें बराबर वज़न लेकर इंतहाई बारीक पाउडर कर लें और इसको किसी डब्बे में महफूज कर लें। तो बड़े अफराद के लिए 1 ग्राम सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। छोटे बच्चों के लिए 2 रत्ती शहद में मिलाकर 1 साल से लेकर 5 साल तक के बच्चों को आप दे सकते हैं। तो बलगमी खांसी मौसम सरमा में या सर्दी की खांसी दूर हो जाती है, ठीक है।
अब दूसरे नंबर पर आती है जी खुश्क खांसी, जो कि कल्ब उज़लात की सोजिश की वजह से होती है, और ये सौदावी हेल्थ की ख़राबी से होती है। इसमें मरीज़ बहुत खांसता है लेकिन बलगम जो है वो ख़ारिज नहीं होती, या बहुत मुश्किल से ख़ारिज होती है, बहुत गाढ़ी होती है, और बाज़ औक़ात खांसते खांसते बलगम से खून भी आता है। तो ऐसा खुश्क खांसी की वजह से होता है। मरीज़ का जो पेशाब है वो रंगत में सफ़ेद और रंगत में सुर्ख और मिक़दार में इंतहाई कम आता है। तो ऐसी खांसी का इलाज जो है वो हम क्या करेंगे, यानी जो उज़लाती खांसी है उसका इलाज हम किन बुनियादों पर करेंगे। तो इसमें सबसे पहले आपने लेनी है जी सुंड, ठीक है, सुंड 5 तोला, नौशादर ठिकरी 2 तोला, और काली मिर्च जो है वो 1 तोला, ठीक है। तीनों चीज़ों को इंतहाई बारीक पाउडर कर लें, ठीक है जी, और 1 ग्राम सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। तो इंशाल्लाह ये जो खुश्क खांसी है ये बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। एक बात और याद रखें कि अंग्रेज़ी दवाइयों के जो सिरप बन के आते हैं ना, और उसमें जो अमोनियम क्लोराइड होता है वो यही नौशादर होता है, ठीक है। नौशादर को ही अमोनियम क्लोराइड कहा जाता है। बाज़ अब तो अंग्रेज़ी दवाइयों में जो चीज़ें आ रही हैं उसमें वो सुंड भी शामिल कर रहे हैं, यानी इसको जिंजर के नाम से शामिल किया जा रहा है, और काली मिर्च भी इसमें आ रही है। यानी अब अंग्रेज़ी दवाइयों में भी जो हर्बल प्रोडक्ट हैं वो ज़्यादा तेज़ी से मकबूल हो रही हैं। इसलिए आप खालिस हर्ब्स को इस्तेमाल करें तो जल्दी रिज़ल्ट मिलेगा। यानी जो खुश्क खांसी है उसमें आप सुंड 5 तोला, नौशादर 2 तोला और काली मिर्च 1 तोला पाउडर कर लें, और 1 ग्राम सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें तो खुश्क खांसी से निजात मिल जाएगी। अब आते हैं खांसी की तीसरी किस्म जो कि सोजिशी खांसी कहलाती है। ये जिगर व गुदद की सोजिश की वजह से रूनुमा होती है। इसमें खांसी बार बार आती है, बलगम इंतहाई पतला हो जाता है, ठीक है, और ये बाहर खारिज करने की बजाय अंदर गिरता है, जिसको केरा भी कहा जाता है। ये जो खांसी है ना जी, बलगमी खांसी, इसमें बलगम की रंगत सफ़ेद होती है और बलगम वाफिर मिक़दार में खारिज होती है। खुश्क खांसी में जो है ये बलगम बहुत कम खारिज होती है, बहुत गाढ़ी होती है और मटियाले रंग की होती है। और सोजिशी खांसी में जो रतूबत या बलगम होती है वो इंतहाई पतली होती है, नमकीन होती है और बाहर खारिज होने की बजाय अंदर गिरती है, ठीक है, जिसकी वजह से इसको केरा भी कहा जाता है। इसकी दूसरी अलामात में मरीज़ को पेशाब जो है वो बहुत कम आता है, जर्दी माइल आता है, जलन के साथ आता है, कतरा कतरा आता है, ठीक है जी। ये इसकी अलामात हो गई, ठीक है। अब इसका इलाज हमने कैसे करना है, इसके इलाज के लिए आपने सबसे पहले लेनी है जी मुलट्ठी सफ़ूफ, ठीक है, ये 500 ग्राम आपने ले लेना है। दूसरी चीज़ आपने कुश्ते शीरीं लेनी है, कुश्ते शीरीं भी आपने आधा किलो लेनी है यानी 500 ग्राम। और तीसरी चीज़ आपने सत पुदीना लेनी है, सत पुदीना आपने 20 ग्राम लेना है। इंतहाई बारीक पाउडर कर लें, और पाउडर करने के बाद आपने इसको 1 चम्मच चाय वाली सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करना है। तो जनाब ये जो सोजिशी खांसी है ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसके अलावा एक और नुस्खा भी आप बना सकते हैं। इसमें मुलट्ठी है, सुहागा बिरियाँ है और गंधक आंवला सार है। ये तीनों आपने बराबर वज़न लेने हैं, ठीक है जी। बराबर वज़न लेकर इंतहाई बारीक पाउडर कर लें और 1 से 2 ग्राम तक सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह ये जो सोजिशी खांसी है ये ठीक हो जाएगी।